अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुफ़ूफ़ असलसुस उन हज़रात के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है जिन हज़रात को सूरत इंज़ाल हो, प्रीमेच्योर इजैकुएशन हो, सीमन पतला होने की वजह से ये तमाम मसले मसाइल होते हैं, ख़तरत एहतिलाम होता है, ग़िज़्ज़त मनी होने की वजह से जिरयानी का मसला हो जाता है। उन हज़रात को ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसको आप नीम गर्म दूध के साथ में सुबह और शाम 10 ग्राम इस्तेमाल करिए। इंशाल्लाह बहुत ही जल्द फ़ायदा होगा। ये मनी को गाढ़ा करता है। और जिन हज़रात को खांसी बलगम साफ़ नहीं होता है वो हज़रात भी पानी के साथ में इसको इस्तेमाल करिए। इंशाल्लाह बहुत ही जल्द फ़ायदा होगा। बहुत अच्छी चीज़ है, ये इस्तेमाल करिए। इंशाल्लाह आपको बहुत ही जल्द फ़ायदा होगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।